हेलो चिल्ड्रन, यू आर वेलकम टू द डिजिटल क्लासेस ऑफ क्राइस्ट चर्च कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल गाडरवारा। आई एम अमित तोशनीवाल, योर अकाउंट्स टीचर। दिस वीडियो इज़ फॉर क्लास 11th, सब्जेक्ट अकाउंट्स, चैप्टर नंबर 5, जर्नल, पार्ट 3। इन दिस वीडियो वी शैल डिस्कस सम मोर जर्नल एंट्रीज। द फर्स्ट इज अबाउट बैड डेट्स। बैड डेट्स मीन्स जो पैसा डूब गया है, रिकवर नहीं हुआ है, उसके लिए हम क्या एंट्री करेंगे। बैड डेट्स, पैसा डूब गया, इट मीन्स दिस इज़ अ लॉस ऑफ बिजनेस एंड ऑल द लॉसेज आर डेबिटेड। देयरफॉर बैड डेट्स अकाउंट विल बी डेबिटेड विद द अमाउंट्स ऑफ बैड डेट्स एंड द पर्सन टू फ्रॉम हूम द बिजनेस हैड टू कलेक्ट मनी ही कुड नॉट गिव and he that will be considered that the money is paid, so debtor's account will be credited by the same amount. Next entry is sundry expenses. So sundry expense is also an expense of business, so all the expenses are debited, therefore sundry expenses account is debited to cash or to bank. If expenses are paid through bank, then to bank. If given in cash, then to cash account. If sundry expenses are done on credit, then the party from the party to whom business has to pay, uska naam aa jayega. Next entry, purchase of livestock. There are some businesses in which livestock means animals are there. Like horse, bullocks, camels, goats, है ना, and chickens, etc., hens. So livestock is considered as an assets and assets account is always debited. So livestock account is debited to cash or to bank or to personal account if it is on credit. Now 14th, point number 14 is more important, you must remember. Normally purchase account is debited because what comes into the business, so that account is debited. But here in some conditions, the following conditions which you are seeing on your screen, in that condition purchase account will be credited. So what are those conditions? If goods withdrawn for personal use by the owner, goods given as charity, goods distributed as free sample, goods destroyed by fire, goods lost by theft, chori ho gayi tab, or goods given on salary to any employees of the business on cost price. So in certain conditions a purchase account will be credited because purchase decreases in these conditions. Now on your screen you are seeing how to record banking transactions. A business is also have it has business relations with bank. So some common entries are shown. The first, when cash is deposited into the bank, so in that case bank is receiver and receiver is debited, therefore bank account is debited to cash account because cash goes out, so what goes out it is credited. Second, withdrawing cash, so just opposite entry, because cash comes into the business, therefore cash account is debited, whereas bank is giver, therefore to bank account. If cash is withdrawn for personal use, so personal use is considered as drawings and drawing is debited to bank. Theek hai? If payment is made through check, so there four conditions may arise. First, if payment to any person is by check, so the person to whom the check is given, his name will be debited because he is receiver, and bank is payer, he is giver, matlab bank is giver, therefore bank account is credited. If any business expense is done through check, so whatever expense, its name is debited to bank. In every case when payment is made to bank is giver, to har ek एंट्री में आप देखेंगे बैंक अकाउंट क्रेडिट होगा इन चारों एंट्री में, और जिस भी चीज़ के लिए पैसा दिया जा रहा है वो अकाउंट डेबिट हो जाएगा. ठीक है,
गुड्स परचेस किया चेक के थ्रू, तो परचेस अकाउंट डेबिट टू बैंक। हर कंडीशन में बैंक गिवर है, इसलिए बैंक क्रेडिट में आएगा। यदि कोई पेमेंट अपन ने असेट्स खरीदने के लिए किया है, तो असेट्स नेम इज डेबिटेड टू बैंक। ठीक है, फिफ्थ है ऑन रिसीविंग पेमेंट बाय चेक फ्रॉम अ कस्टमर। तो दो कंडीशन हो सकती हैं चेक आने की स्थिति में, चेक आया है बट इट इज़ नॉट सेंट टू द बैंक, ओनली कैप्ट इन द सेफ, आपकी तिजोरी में रखा हुआ है। सो इन दैट केस कैश इन हैंड अकाउंट और कैश अकाउंट, बिकॉज चेक इफ चेक इज कैप्ट इन सेफ देन इट इज़ कंसीडर्ड इक्विवेलेंट टू कैश। सो एनी वन ऑफ दीज टू अकाउंट कैन बी डेबिटेड टू कस्टमर्स पर्सनल नेम, क्योंकि कस्टमर गिवर रहेगा इसलिए उसको क्रेडिट किया जाएगा। और जब उस चेक को हम कुछ दिन के बाद बैंक में जमा करेंगे, तो बैंक इज रिसीवर, तो बैंक डेबिट एंड टू चेक इन हैंड और टू कैश, वॉट एवर इज सूटेबल। ठीक है, जो भी आपने लिखा होगा उस अकाउंट को आप कर देंगे। फिर नेक्स्ट एंट्री हो रही है आपकी, व्हेन द रिसीव्ड चेक एंडोर्स टू सम अदर पार्टी। एंडोर्स मीन्स द बिजनेसमैन has received the check from one party and the same check is given to the third party, some other person. So the person to whom it is being given, that is called endorsee. So endorsee's name is debited to check in hand or cash account. And if check is sent directly, it means on the same day to the bank, so in that case bank is receiver. So bank account is debited and the person to whom the check was received, he will be credited to customer's account name, उसमें आ जाएगा। ठीक है, फिफ्थ कंडीशन आपके पास आ रही है, एंडोर्समेंट ऑफ द चेक ऑन द सेम डे टू द क्रेडिटर। यानी कि जिस दिन आपको चेक मिला उसी दिन आपने उसको एंडोर्स कर दिया। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में दो एंट्री होंगी। पहली कंडीशन में कौन सी, आपके पास चेक आ रहा है तो कैश अकाउंट डेबिट टू कस्टमर नेम जिससे आपको मिला है, और फिर दूसरा हो जाएगा आपने उसको एंडोर्स कर दिया, मतलब किसी तीसरे आदमी को दे दिया, तो वो तीसरा आदमी कौन कहलाता है, एंडोर्सी, है ना। तो उस एंडोर्सी का नाम डेबिट होगा टू कैश अकाउंट। यदि उसको हमने चेक इन हैंड माना है तो यही एंट्री होगी, बस जहां पर कैश अकाउंट लिखा हुआ है वहां पर आपको चेक इन हैंड अकाउंट लिखना पड़ेगा, दैट्स इट। ठीक, और तीसरी हो सकती है कंबाइंड, हम इसको सिंप्लीफाइड एंट्री कह सकते हैं कि इट इज़ नॉट एंटर्ड इन कैश बुक, सिंपली आया और सीधा किसी को दे दिया, तो जिसको दिया है वो एंडोर्सी है, तो एंडोर्सी का अकाउंट डेबिट हो जाएगा और जिस भी पर्सन से आया था उसका नाम क्रेडिट हो जाएगा। यानी इसमें कैश का कोई काम नहीं होगा, अपन ने कैश अकाउंट जो एक बार डेबिट करती और एक बार क्रेडिट, तो नीदर इट वॉज डेबिटेड नॉर क्रेडिटेड एंड सिंपली द सिंपल एंट्री वॉज मेड द पर्सन एंडोर्सी, पर्सन एंडोर्सी ही वॉज मतलब ही इज डेबिटेड टू द पर्सन द चेक वॉज रिसीव्ड। ओके, नाउ नेक्स्ट इज इफ चेक डिसऑनर हो जा रहा है। डिसऑनर होने का मतलब है कि बाउंस हो गया चेक, बैंक में भेजा लेकिन उसका पैसा नहीं मिला, क्योंकि जिस व्यक्ति ने पैसा आपको दिया था, मतलब चेक दिया था, उस व्यक्ति के अकाउंट में उतना पैसा था ही नहीं, तो उसका पेमेंट नहीं हो सका। सो उसको बोलते हैं डिसऑनरिंग ऑफ चेक। जब तो उसकी कितनी कंडीशन है आपके पास, दो। पहली कंडीशन है कि चेक आपने बैंक में डिपॉजिट कर दिया था तो चेक वापस आ गया, वो चेक ले जाके आप किसके मुंह पे मार दोगे, कस्टमर के मुंह पे मार दोगे जिसने आपको दिया था, ये पकड़ो तुम्हारा चेक, पैसा वैसा है नहीं तुम्हारे खाते में, तो क्या करोगे, कस्टमर का अकाउंट डेबिट करोगे और बैंक अकाउंट जो तुमने डेबिट किया था उसे क्या करना होगा, क्रेडिट करना पड़ेगा इन दैट केस, जब वो डिसऑनर रहने की बाउंस हो जाएगा। और यदि वो एंडोर्स हो चुका था, वो एंडोर्स मतलब तुम वो चेक किसी और थर्ड पार्टी को दे चुके थे, ऐसी कंडीशन में क्या होगा, वो थर्ड पार्टी तुम्हारे मुंह पे आके मारेगी और तुम वापस उसके मुंह पे जाके मारोगे जिसने तुम्हें दिया था, है ना। तो अगेन इन ईच एंड एवरी कंडीशन द रियल राइटर ऑफ द चेक इज डेबिटेड, तो कस्टमर का नाम डेबिट हो जाएगा और जो एंडोर्सी था उसका वापस फिर से क्या हो जाएगा, क्रेडिट, क्योंकि तुमने जब उसको चेक दिया था तो तुमने उसे डेबिट कर दिया था,
तो अब जब वो वापस चेक तुम्हारे मुंह पे ला के मारेगा तो उसे क्या करना पड़ेगा तुम्हें, वापस क्रेडिट की उसका उतना पैसा तुम्हारे पास अभी जमा है। ओके, सेवेंथ है, व्हेन चेक एंडोर्स टू क्रेडिटर्स इज डिसऑनर्ड, सो इन दैट केस बैंक अकाउंट इज डेबिटेड एंड टू क्रेडिटर्स नेम। एट्थ एंट्री होगी, यदि बैंक ने तुम्हें इंटरेस्ट दिया है, तुम्हारा कोई पैसा बैंक में डिपॉजिट है और इंटरेस्ट मिला तुम्हें बैंक में, तो बैंक का अकाउंट तुम्हारा बढ़ जाएगा। मान लो पासबुक में 10,000 रुपये थे, 300 रुपये तुम्हें इंटरेस्ट मिल गया, तो अब कितना हो गया तुम्हारे बैंक अकाउंट में पैसा, 10,300, यानी बैंक अकाउंट इज इंक्रीजिंग, तो बैंक अकाउंट विल बी डेबिटेड। अब पैसा किससे मिला, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट क्या है, गेन, तो ऑल द गेन्स प्रॉफिट्स एंड रेवेन्यूज आर क्रेडिटेड देयरफॉर टू इंटरेस्ट, जिस भी चीज़ से पैसा मिला है वो टू हो जाएगा। नंबर नाइन्थ एंट्री क्या हो गई, यदि बैंक ने कोई चार्जेस लगा दिए तुम्हारे उस पर, तुमने बैंक से ओवरड्राफ्ट लिया था, ओवरड्राफ्ट मतलब कि लोन कह सकते हो उसको, एक्स्ट्रा पैसा तुमने अपने खाते में जितना पैसा था उससे ज़्यादा तुमने बैंक से पैसा विड्रॉ कर लिया था, वो ओडी कहलाता है। ठीक है, तो यदि तुमने ओडी लिया और बैंक ने यदि इंटरेस्ट लगाया तो क्या होगा, इंटरेस्ट क्या है, तुम्हारा बिजनेस का खर्च है, एक्सपेंस, तो एक्सपेंस क्या होता है, डेबिट, इसलिए इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट होगा। और कहाँ से पैसा कम हो जाएगा, बैंक अकाउंट से, तो बैंक इज गिवर, है ना, तो टू बैंक अकाउंट। अब यदि बैंक ने खुद बैंक चार्जेस लगाए हैं तो बैंक चार्जेस फिर से तुम्हारे पास एक्सपेंस है, इसलिए वो डेबिट होगा, और बैंक से पैसा कम हो रहा है इसलिए टू बैंक होगा। जो तुम एंट्री देख रहे हो 9 to 14, इन सारी एंट्रीज में तुम देखो तुम्हारे पास बैंक अकाउंट जो है वो क्रेडिट में जा रहा है, क्योंकि इन ऑल दीज कंडीशंस बैंक इज गिवर। तो हमारा पर्सनल अकाउंट का रूल क्या कहता है, वन हु इज गिवर इज ऑलवेज क्रेडिटेड, तो उसको अपन क्रेडिट कर देंगे उसको अपन। ठीक है, फिर 11th एंट्री है, बैंक ने कोई कमीशन डिडक्ट कर लिया उसकी सर्विसेज के लिए, तुमने बैंक से चालान बनवाया, ड्राफ्ट बनवाया, तो बैंक क्या लेता है उस पर, कमीशन, तो कमीशन बिजनेस का क्या होगा, खर्च, तो खर्च क्या होता है, डेबिट, इसलिए कमीशन अकाउंट डेबिट टू बैंक। डोनेशन तुमने चेक से दिया, तो डोनेशन क्या है, बिजनेस का खर्च, या कोई चैरिटी दी, तो डोनेशन अकाउंट है चैरिटी अकाउंट डेबिट टू बैंक। बैंक से ओवरड्राफ्ट लिया तो क्या होगा, ओवरड्राफ्ट मतलब एक्स्ट्रा अमाउंट, लोन लिया तुमने तो बिजनेस में पैसा आएगा, जो चीज़ आती है उसको क्या करेंगे, डेबिट, इसलिए कैश अकाउंट डेबिट होगा, किसने दिया, बैंक ने, बैंक इज गिवर, तो बैंक अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। लोन लिया तुमने तो लोन में भी क्या होगा, पैसा आएगा, जो चीज़ आती है वो डेबिट करो, व्हाट कम्स इन इज डेबिटेड, तो कैश आ रहा इसलिए कैश अकाउंट डेबिट, कहाँ से आया, बैंक लोन से, इसलिए टू बैंक लोन। 14th एंट्री, नाउ यू सी 15th वन, यदि किसी कस्टमर ने तुम्हारे बैंक अकाउंट में सीधा पैसा भेज दिया, पेटीएम से, यूपीआई से, भीम ऐप से, किसी भी ऐप को यूज़ करके तुम्हारे खाते में सीधा पैसा भेजा, तो क्या होगा, बैंक इज रिसीवर, बैंक में तुम्हारा पैसा बढ़ जाएगा, इसलिए बैंक अकाउंट डेबिट, कहाँ से आया, कस्टमर से, तो कस्टमर का अकाउंट क्रेडिट, सिंपल। ठीक है, फिर 16th है कि यदि मान लो डिस्काउंट अलाउ किया है कैश पेमेंट पे और डिपॉजिट हुआ है चेक बैंक में, तो बैंक में चेक डिपॉजिट हुआ है तो बैंक रिसीवर है इसलिए वो डेबिट होगा, डिस्काउंट बिजनेस का खर्च है इसलिए वो भी डेबिट होगा, और कस्टमर से, तो कस्टमर का अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। ठीक है, फिर यदि डिसऑनर हो गया वो चेक जिस पर डिस्काउंट दिया था, वो चेक डिसऑनर हो गया, मतलब कस्टमर तुमसे डिस्काउंट भी ले गया और जो चेक देके गया उसके खाते में पैसा नहीं था, बाउंस हो गया चेक, तो क्या होगा, वो चेक ले जाके तुम उसके मुंह पे मार दोगे, हाँ, किसको, कस्टमर को, तो कस्टमर का नाम क्या हो जाएगा, डेबिट टोटल अमाउंट, और जो तुमने बैंक में जमा माल लिया था उसे वापस क्रेडिट में लाना पड़ेगा। जो दो मतलब ऑपोजिट एंट्री होगी जो ऊपर तुमने की है, 16th की ऑपोजिट एंट्री हो जाएगी 17th में, बैंक डेबिट टू कस्टमर टू डिस्काउंट। ठीक है, अब
बैंक में कोई इंटरेस्ट या डिविडेंड आया, डिविडेंड मतलब तुमने किसी कंपनी के शेयर्स ले रखे थे और उसका जो ब्याज है या डिविडेंड जो भी है बोनस, वो तुम्हारे खाते में आके जमा हो गया सीधा बैंक अकाउंट में, तो बैंक का जो तुम्हारा बैलेंस है वो इंक्रीज हो जाएगा, बैंक रिसीवर है वहाँ पैसे का, इसलिए बैंक अकाउंट डेबिट होगा। पैसा किससे आया? डिविडेंड से, तो टू डिविडेंड या टू इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, जो भी आप लिखना, जो भी आएगा वो आ जाएगा इसमें। 19, किसी भी एक्सपेंस का तुम डायरेक्ट बैंक से पेमेंट कर रहे हो तो वो तो नॉर्मल बात है, एक्सपेंस डेबिट होगा बैंक गिवर, इसलिए वो क्रेडिट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर भी दो अकाउंट जो है तुम्हारे अफेक्टेड हो रहे हैं, एक हो रहा है नॉमिनल अकाउंट, दूसरा हो रहा है पर्सनल अकाउंट। तो नॉमिनल का रूल कहता है कि एक्सपेंस को डेबिट करो, इसलिए तुमने पर्टिकुलर एक्सपेंस को डेबिट कर दिया टू बैंक। यदि किसी बिल का पेमेंट किया जा रहा है चेक के थ्रू, तो ऐसी कंडीशन में बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट टू बैंक, बिल तुम्हारे पास आ जाएगा और पैसा कौन दे रहा है? बैंक दे रहा है, बिल का पैसा तुमने चेक के थ्रू चुका दिया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एंट्रीज है जो तुमने अभी इसके प्रीवियस वीडियो में पढ़ी थी, और आज बिना इसके तुम कोई भी एक भी न्यूमेरिकल्स नहीं कर सकते, इनको बहुत अच्छे से याद करना, बिना याद किए तुम कोई भी क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। तो तुम्हें उस प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा, आइडेंटिफिकेशन, देन अकाउंट्स को सिलेक्ट करना और फिर उसमें रूल्स अप्लीकेबल करना वो तीनों अकाउंट्स के। ठीक है, अब आ जाओ तुम नेक्स्ट स्पेशल पॉइंट जो तुम्हें जनरल बनाते समय ध्यान में रखना है। सबसे पहली बात, यदि कोई परचेस ऑर्डर है बिजनेस में, या ऑर्डर तुमने दिया है या तुम्हें मिला है, तो उसकी कोई एंट्री नहीं होगी। ऑर्डर है, कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं हुआ, नो ट्रांजैक्शन टुक प्लेस, देयरफॉर नो रिकॉर्ड इन अकाउंटिंग बुक्स विल बी डन। ठीक है, दूसरी बात है ट्रेड डिस्काउंट से रिलेटेड, जिसके बारे में अपन कई बार बात कर चुके हैं, ट्रेड डिस्काउंट की कोई एंट्री बुक में नहीं होगी, केवल उसका पैसा डिडक्ट हो जाएगा। हाँ, कैश डिस्काउंट यदि है तो केवल वो कैश पेमेंट पे ही होगा, इसका ध्यान रखना। यदि मान लो किसी आदमी ने 10,000 रुपये का सामान खरीदा है, 10% उस पर ट्रेड डिस्काउंट है, तो 10,000 का 10% 1,000 हुआ, तो 1,000 पहले डिडक्ट हो जाएगा, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, केवल उसको हम रफ वर्क में डिडक्ट कर देंगे। और अब एक्चुअल अमाउंट कितना माना जाएगा? 9,000 में से वो आदमी आधा पैसा दे रहा है आधा नहीं दे रहा, मतलब कुछ पार्शली पेमेंट हो रहा है पार्ट में, कि आधा उधार आधा नगद। तो ऐसी कंडीशन में कैश डिस्काउंट केवल उतने ही पैसे पे दिया जाएगा जितना पैसा कैश में रिसीव हुआ है, ना कि पूरे पर। जैसे यहाँ पर 9,000 रुपये बचे हैं, वो 5,000 रुपये दे के जा रहा है अब, और 4,000 रुपये कह रहा है बाद में देंगे, उधार छोड़ दिए उसने, क्रेडिट हो गया वो, तो जो कैश डिस्काउंट है वो पूरे 9,000 पे नहीं रहेगा, केवल 5,000 पे ही रहेगा। ठीक है, अब फोर्थ नंबर का पॉइंट है कि यदि बिजनेसमैन जब बिजनेस शुरू कर रहा है और उस समय वो पहले से ही कोई गुड्स लेके आ रहा है खुद से, तो परचेस अकाउंट नहीं है, उसने माल खरीदा नहीं था, उसके पास था पहले से ऑलरेडी, उसको उसने दुकान में ला के रख दिया। जैसे मान लो कोई किसान आदमी है और उसने गल्ले की एक दुकान खोल ली, तो गल्ला उसने ख़रीदा नहीं है, जो उसके खेत में हुआ था वही उसको बेच रहा है वो, तो उसने गुड्स इन्वेस्ट किया है, इसलिए यहाँ पर स्टॉक अकाउंट जो होगा वो डेबिट होता है, ना कि परचेस अकाउंट हम डेबिट करेंगे, उसको कैपिटल माना जाएगा। क्या माना जाएगा? कैपिटल। ठीक है, यदि अब फिफ्थ नंबर का पॉइंट कहता है कि यदि मान लो आपने बिजनेस को शुरू करने से पहले कोई लोन लिया है, यानी कि खुद की कैपिटल इन्वेस्ट नहीं करी, उधार लेकर बिजनेस शुरू किया जा रहा है, तो कैश बिजनेस में आएगा और जिस भी व्यक्ति से आएगा या जहाँ से भी लोन लिया जाएगा उसको हम क्रेडिट करेंगे। पॉइंट नंबर 6, हम जब भी जर्नल एंट्री करेंगे तो गुड्स वर्ड यूज़ नहीं करते, क्योंकि गुड्स अकाउंट को हमने 5 हिस्सों में बांट दिया था, परचेस रिटर्न, सेल्स, सेल्स रिटर्न और क्लोजिंग स्टॉक, या स्टॉक इसको हम कह सकते हैं। तो हम गुड्स वर्ड यूज़ नहीं करते, बल्कि इनकी जगह पर हम ये शब्द यूज़ करेंगे,
सेवेंथ नंबर का पॉइंट कह रहा है कि जितने भी बिजनेस से रिलेटेड एक्सपेंसेस हैं वो बिजनेस के हैं, उनको ड्राइंग्स कंसीडर नहीं किया जाएगा। अब बिजनेस के एक्सपेंस कौन कौन से होगा, सेल्स टैक्स, कमर्शियल टैक्स, एक्साइज ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी, एक्सपोर्ट ड्यूटी, लोकल टैक्सेस, ये सब बिजनेस के एक्सपेंसेस हैं, तो ये बिजनेस एक्सपेंस में कंसीडर किए जाएंगे। लेकिन इनकम टैक्स, वेल्थ टैक्स, ये सारे के सारे जो हैं खर्चे वो बिजनेस के नहीं हैं, ये ओनर के हैं, इसलिए इनको पर्सनल एक्सपेंस मानेंगे और इनको ड्राइंग कंसीडर किया जाएगा, ड्राइंग्स, ठीक है। फिर पॉइंट नंबर एट, यदि मान लो कोई असेट्स जो है वो प्रोड्यूस की जा रही है बिजनेस में खुद के यूज़ के लिए, मतलब सेल करने के लिए यूज़ नहीं हो रही, तो ऐसी स्थिति में जो असेट्स अकाउंट है वो डेबिट होगा, उसकी जो कॉस्ट होगी उसी से, ठीक है। मान लो कोई फर्नीचर की फैक्ट्री है और वहाँ पर टेबल कुर्सी वगैरह बनी, वो ऑफिस में रख ली वहीं के वहीं, तो क्या हुआ, असेट अकाउंट, असेट बिजनेस में बढ़ गई, तो असेट अकाउंट डेबिट होगा ऐसी कंडीशन में, ठीक है। पॉइंट नंबर नाइन, अब हम गुड्स को चाहे कैश में खरीदें या क्रेडिट में, परचेस अकाउंट हमेशा ही डेबिट होगा, और यदि हम गुड्स को चाहे कैश बेचें और चाहे उधार बेचें, दोनों स्थिति में सेल्स अकाउंट ही क्रेडिट होगा, ठीक। पॉइंट नंबर टेन, यदि बिजनेस में कोई एक्सपेंस हो रहा है तो जो भी रिलेटेड एक्सपेंस अकाउंट है वो डेबिट होगा, और पर्सन जो रिसीव कर रहा है ना उसको डेबिट कभी नहीं करते। जैसे तुमने अपने नौकर को तनख्वाह दी, रामलाल को सैलरी, तो सैलरी अकाउंट डेबिट होगा, ना कि रामलाल का अकाउंट। तुमने पैसे रामलाल को नहीं दिए, पैसे किस चीज़ के लिए दिए हैं, सैलरी के लिए, इसलिए सैलरी अकाउंट ही डेबिट होगा, ठीक है। जब कोई, यदि नंबर 11, यदि कोई गुड्स तुमने पहले खरीदा हुआ था, अर्लियर बॉट, एंट्री फॉर रिटर्न इज मेड आफ्टर कंसीडरिंग द ट्रेड डिस्काउंट, तो जितने से ट्रेड डिस्काउंट को काटने के बाद ही जो एंट्री तुमने की थी, तो रिटर्न की कंडीशन में भी ट्रेड डिस्काउंट को छोड़ दिया जाएगा, उसको काउंट नहीं किया जाएगा, ठीक है। पॉइंट नंबर 12, यदि सेल और परचेज ट्रांजैक्शन इस कंडीशन में हो रहा है कि ट्रेड डिस्काउंट भी है उसमें और कैश डिस्काउंट भी है, लेकिन वो ट्रांजैक्शन जो है वो क्रेडिट यानी उधार में है, तो ऐसी कंडीशन में हम केवल ट्रेड डिस्काउंट देंगे, कैश नहीं देंगे, भले ही कैश डिस्काउंट सवाल में लिखा हो। क्यों नहीं देंगे, क्योंकि पैसा कैश में नहीं मिला। कैश डिस्काउंट कब देते हैं या मिलता कब है, जब हरियाली यानी कि रोकड़ा कैश सामने हो उसी समय दिया जाएगा, भले ही दोनों अकाउंट के परसेंटेज तुमको सवाल में दिए रहेंगे, तुम्हें कैश डिस्काउंट के बारे में विचार नहीं करना है। यदि माल को खरीदते या बेचते समय उसमें लिखा है कि ये क्रेडिट ट्रांजैक्शन है, तब तो भले ही कैश डिस्काउंट लिखा होगा उसका हम कोई कैलकुलेशन नहीं करेंगे, क्योंकि उसमें कैश से रिलेटेड कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है, ठीक है। फिर 13 नंबर पॉइंट क्या कह रहा है, यदि तुमने माल को बेचा है या ख़रीदा है और उसका पार्शियल पेमेंट हो रहा है, जिसके बारे में अभी हम तुमसे बात कर रहे थे, उस समय पार्शियल पेमेंट केस में है और पार्शियल पेमेंट जो है वो क्रेडिट में है, तो ट्रेड डिस्काउंट तो पूरे पे मिलेगा, लेकिन कैश डिस्काउंट जो होगा केवल कैश अमाउंट पर ही दिया जाएगा, उससे ज़्यादा पर नहीं दिया जा सकता, ठीक है। सबसे पहले ट्रेड डिस्काउंट निकाला जाएगा, 14 पॉइंट ये कह रहा है कि जो भी है पहले ट्रेड फिर कैश, तो पहले ट्रेड डिस्काउंट निकालो, उसको डिडक्ट कर दो, उसकी कोई एंट्री मत करो, जो अमाउंट बचेगा उसी पे कैश डिस्काउंट हमको कैलकुलेट करना है, उसके अलावा किसी पे नहीं करना। फिर अभी इसी वीडियो में अभी हमने तुमको बताया था कि कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जब हम परचेस अकाउंट को क्रेडिट करते हैं, तो परचेस अकाउंट को क्रेडिट करने की कंडीशंस कौन कौन सी हैं, जब ड्राइंग्स कर लेते हैं अपन, तब चैरिटी में दे दिया, डोनेशन में दे दिया, माल जल गया, चोरी हो गया, है ना, ऐसी कंडीशन में क्या होगा, परचेस अकाउंट जो होगा वो क्रेडिट हो जाएगा, और बाकी के जो भी अकाउंट्स जिनके नाम हमने अभी कहे हैं, ड्राइंग्स,
चैरिटी, डोनेशन, थेफ्ट, फायर, ये सारे के सारे फ्री सैंपल, ये सारे अकाउंट जो होंगे वो डेबिट होंगे, क्योंकि इससे बिज़नेस को लॉस होता है, जो नेट परचेस तुम्हारा है वो रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है। ठीक है, तो पहले सबसे पहले ये एंट्रीज ठीक से याद कर लो अच्छे से, और एंट्रीज़ को याद करने के बाद इन पॉइंट्स को दोबारा लर्न करो। फिर नेक्स्ट वीडियो में अपन देखेंगे कि कैसे हम जर्नल प्रिपेयर करते हैं। ओके, थैंक यू।